Hello and welcome. Most filmmakers, while telling their story, fall in love with their characters, their stories, and want to give the best possible imagery to bring the story alive. Some filmmakers actually succeed in making the audience fall in love with what they love. Anurag Basu is one of those rare filmmakers who has done exactly that with his film Barfi. Hello Anurag, welcome. Thanks for the compliments. Thank you for making the film. It's a very, very heartwarming film, as you know, and the response that you've got. I can't take all of it. I don't know how to react. I'm sure. but tell us about what made you fall, you know, you apparently felt some kind of a pure love by conceiving this story. What did you eat at that time? Like people say, what did you smoke or something? I don't know what frame of mind I was in. Sometimes when I see the scenes, oh, yes, I've seen Kaise Nikla Mere Diwaan Se Mujhe Pyaar Hota Hai. I cannot just pinpoint one thing, you know, which inspired Barfi. Kya hota hai aapke diwaan mein itni sari cheezein chal rahi hoti hain, ikhatta hoti rehti hain, dheere se ek din achanak jab aap likhne baithte ho, sab saath mein bahar aa jata hai. So it is collection of so many things and so many experiences. But I can pinpoint two, three incidences, you know, which maybe has an effect on Barfi. See, when you see your last film, you analyze and you see, अरे यार इसमें क्या ही गड़बड़ी, अगली पिक्चर में ये सब गड़बड़ नहीं करूँगा. So मुझे याद है जब मैं मेट्रो देख रहा था, तब मुझे लगा ये मेट्रो और I was going inside, looking at audience's reaction and coming out, standing at the gate of the hall where the gatekeeper stands. तो मुझे लग रहा था ये फिल्म तो बिना देखे भी समझ में आ सकती है, समझ में आ रही पिक्चर पूरी आवाज. सो तो हम ये फिल्म और रेडियो प्ले में फिर फर्क क्या रहा, मुझे लगा कि मे बी आई एम मिस यूजिंग माई मीडियम एंड मे बी इफ यू कैन क्लोज माई आईज अंडरस्टैंड द होल फिल्म देयर इज नो पॉइंट मेकिंग सिनेमा माइंड डजंट मेक रेडियो प्ले. मुझे लगा ऐसी भी फिल्म बनानी पड़ेगी जहाँ पे आई हैव आई टेल स्टोरी विजुअली. तो मैं सो ढूंढ रहा था ऐसा कुछ बनाऊँ. फिर देन आई स्लोली स्टार्ट गेटिंग एसोसिएटेड विद सम एनजीओस एंड स्टार्टेड गोइंग टू द स्कूल टेकिंग वर्कशॉप. देन आई वेंट टू वन ऑफ द स्कूल फॉर संस्कार नाम से गोरेगांव. So there were a lot of special kids suffering from autism, they're differently abled kids, and वहाँ पे there are trained teachers. There is one very sweet looking kid, you know, who had a very bad day and she was going berserk, and you know, people were trying to control her, and then this man was called, who is a caretaker there, and who is hearing impaired or deaf and mute, he couldn't hear. और वो आया और बड़े मज़े से उसको हैंडल किया. शी कुड अंडरस्टैंड एवरीथिंग व्हाट ही सेड. दे हैड एन अमेजिंग केमिस्ट्री एंड कम्युनिकेशन एंड व्हिच ऑल दिस टीचर्स ट्रेन टीचर्स कुडंट डू. मुझे लगा यार ये बहुत अच्छा है. आई कुड सी सम केमिस्ट्री बिटवीन बोथ ऑफ देम. आई डिडंट न्यू वेयर यू नो दे अंडरस्टैंड लव, दे अंडरस्टैंड अफेक्शन और नॉट, वो क्या है क्या बात. तब मुझे लगा यार यहाँ पे द फीलिंग ऑफ द सेल्फलेस लव, आई फेल्ट स्मॉल देयर, देयर वाज सेल्फलेस लव एंड विदाउट. ये तो हमारे हम इतने स्ट्रिंग्स अटैच होते हैं जब हम प्यार में पढ़ते हैं. सो मेनी थिंग्स आर इन्वॉल्व व्हेन यू आर फॉलिंग इन लव. और वो खत्म हो गया हमारा. तो आई थॉट मे बी आई शुड राइट अ स्टोरी. सो आई रोट अ शॉर्ट स्टोरी 2 पेजेस एंड लिख के किनारे में रख दिया. जब काइट्स फ्लॉप हुई और तो मैं देख रहा था, तो मुझे लगा कि अब बनाना क्या नेक्स्ट चाहिए. तो मुझे लगा कि ये वो है कहानी जो कि मैं बना सकता हूँ. And maybe, you know, I wanted to really make a film which will be homage to a silent era film. It's an ustara ki film hogi. So I thought this is the right story to do it. When did you first want to ever write? I think I was in school. I was writing for school magazine. 8th, 9th, 10th, I don't know, but I used to write for school magazine. I used to write small little MOJ-ish poem, which are very bad, noisy, and they were bahut gande, ajeeb kisam ke kavita likhta tha main. बड़े डार्क और सुडो होने की कोशिश करता था अजीब से कुछ. और मुझे था स्कूल टू बी डार्क एंड कूल टू राइट समथिंग अगेंस्ट द सिस्टम एंड कविताएं लिखता था, छोटे छोटे नाटक लिखता था, स्किट लिखता था जो हमारे स्कूल में परफॉर्म होते थे. तो लिखने का सिलसिला तो काफ़ी पहले से शुरू हो चुका था. अच्छा या बुरा मुझे पता नहीं, लिखता था. फिल्मों के बारे में मैं टेलीविजन लिखता था. टेलीविजन में जब लिखना होता है, इतना लिखना होता है. आई एम फ्रॉम भिलाई एंड भिलाई वॉज अ स्मॉल टाउन जहाँ पे आपको IIT, PET
और IAS के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं दिखाई देता है, तो आप उसी के लिए पढ़ते रहते हैं. तो मे बी आई वॉज इंक्लाइन टूवर्ड्स थिएटर. माई डैड हैड अ थिएटर ग्रुप, वी हैड अ स्मॉल थिएटर ग्रुप, बट स्टिल थिएटर एंड आर्ट वॉज नॉट एन ऑप्शन फॉर योर यू नो प्रोफेशनल लाइफ. सो लेकिन जब मैंने PT में एंट्रेंस दिया, मैंने सब दे रहे थे, मैंने भी दिया, सब मेहनत कर रहे थे, मैंने ही मेहनत की, करना क्या मुझे पता नहीं था, वो भी गया, सिलेक्शन भी हो गया, फिर बत्ती जली आई, ये मुझे शायद करना नहीं है, क्या करना है. फिर मुझे लगा भी जाऊंगा इंजीनियरिंग कॉलेज, फिर 5 साल की 5 साल तक पढ़ूंगा, फिर वापस आऊँगा, फिर कहीं नौकरी करना पड़ेगा, मैं क्यों जा रहा हूँ 5 साल के लिए. तो आई टोल्ड माई पेरेंट्स एंड दे एग्रीड, या ना हाँ ठीक है तुमको जो करना करो. मैंने कहा कि FTI जाना है, क्योंकि अभी बॉम्बे जाना बहुत मतलब खतरनाक होता है माँ बाप को बॉम्बे. सो सडनली यू नो सो देन आई आस्क्ड माय पेरेंट्स दैट आई वांट टू गो टू FTI, फॉर दैट आई वांट टू डू जस्ट नॉर्मल ग्रेजुएशन ऑफ 3 इयर्स. दे एग्रीड, आई केम टू बॉम्बे, डिड माय ग्रेजुएशन, आई टेक माय फिजिक्स ऑनर्स, बट आई नेवर वेंट टू FTI बिकॉज़ व्हाइल आई वाज बट व्हाइल आई वाज डूइंग ग्रेजुएशन आई वाज मीटिंग पीपल, आई वाज डूइंग थिएटर, आई स्टार्टेड वर्किंग, ऑलरेडी स्टार्टेड वर्किंग एज असिस्टेंट हियर एंड देयर. एंड देन वन डे I was working in a company called Praxima where Raman Kumar was producer, and he was in ex-FTI and he was also visiting professor in FTI. I just asked suggestions from him, sir, bataiye kya karna hai, mujhe FTI jana hai. Aur unhone mera brain wash kar diya. Unhone kaha ki koi matlab nahi, jaake tum itna jaan jitna yahan seekh liyo wahan pe nahi seekhne ko milega. Lekin wo maine galat kiya mujhe lagta hai, aur mujhe jana chahiye tha, kyunki coming from a small town, the knowledge about world cinema एंड सिनेमा पर से मुझे नहीं था. जो अभी भी मैं कर रहा हूँ धीरे धीरे, पता चल रही है, देख रहा हूँ फिल्में जो शायद वहाँ पे 3 साल में हो जाता, मुझे पता नहीं. कई बार आई फील इग्नोरेंट व्हेन पीपल सिट एंड टॉक अबाउट वर्ल्ड सिनेमा एंड वर्ल्ड फिल्म्स एंड दिस डायरेक्टर, हिज स्टाइल, हिज शॉट. तो मैं चुपचाप कोने बैठ रहा था, वो मुझे पता ही नहीं. But you didn't ever like people were speaking about these, did you ever kind of I didn't get chance because television, हम तो टेलीविजन करते थे. उसके बाद I came here, there is a non-stop television day and night. कभी अभी भी बीच बीच में मौका मिलता है मैं करता हूँ अभी, बट आई रियली वॉन्ट टू फॉलो सी ऑल गोदात फिल्म्स. आई हैव नॉट सीन, सो आई हैव नॉट सीन ऑल फेलिनी फिल्म्स. सो बचे हुए अभी भी काफी चीजें. बट डू यू थिंक दैट हैज एक्चुअली हेल्प्ड यू बिकॉज यू नॉट फॉलोड एनीथिंग इन पर्टिकुलर एंड यू फॉलोड योर हार्ट एंड दैट हैज रिफ्लेक्टेड इन बल्कि इवेंचुअली जस्ट इंस्टिंक्टिव फिल्म मेकिंग. नो, सिनेमा इज अबाउट फॉलोइंग हार्ट एंड इंस्टिंक्टिव फिल्म मेकिंग, बट स्टिल यू आई एम इन दिस प्रोफेशन एंड I should know everything about this profession, everything which has been done, the history and everything. तो वो मुझे कई सारी चीजें जो मुझे पता नहीं है, मैं अभी भी I'm working on it. अभी भी कर रहा हूँ. But really, that doesn't reflect in the way you shot that way, especially. So all that technical finesse, where does that come from? I believe you wanted to be a cinematographer or said something. Yeah, I wanted to be a cinematographer always. I wanted to, the FTI wanted to go and do the camera course. I didn't never thought of being a direction course or any other course. Mm-hmm. I thought, camera. The first time I started working, I also started working as a camera assistant before becoming an assistant director. But then I realized who's the captain of the ship. Oh, director is the captain of the ship. So, mujhe laga ki wohi to sabse important aadmi, actor nahi, koi nahi, to director sabse important hai. Mujhe, haan, mujhe matlab director banna tha. Maine bola, yaar, kyun main assistant cameraman, main direction mein jata hu. So my director bana. The first show I did, Tara, I just directed. After that, every other show, I was director, cameraman of the show. So I 10 years, 11 years, I did both the job. I did camera and direction for all the shows I did, mostly. You didn't trust another cinematographer, you just it, loved it. It just happened accidentally. Then I realized, oh, when I'm doing karna pada. Ek din accidentally karna pada. Matlab majboori se karna pada. Aur mujhe pata tha ho jayega. Main mauka dhoond raha tha ki kab kuch aisa ho aur main camera karu. और बाकी सब लाइटिंग वाइटिंग तो करवाता ही था मैं. और जिस दिन ऐसा हो गया था ना, रियलाइज बिकॉज टेलीविजन यू हैव टू वर्क रियली फास्ट एंड यू हैव टू डिलीवर 20-25 मिनट्स एवरी वीक. देन आई रियलाइज आई एम रियली वर्किंग फास्ट बिकॉज आई एम व्हेन आई एम डूइंग बोथ एंड द क्वालिटी इज ग्रेट एंड टू हैव अ ग्रेट क्वालिटी एंड क्वान्टिटी एट द सेम टाइम आई थॉट इज द बेस्ट वे टू डू इट कि मैं खुद ही दोनों करूँ. और क्योंकि क्या है, व्हेन यू आर थिंकिंग बोथ you sometimes become lazy as a cameraman, so you place your scene like that, you don't move your two lights in the whole scene, key lights aap change nahi karoge. Mm-hmm. So your cameraman becomes lazy, sometimes your directors become lazy, so ye balance hote rehta hai ek hi dimag mein dono. Aur phir kaam fast hota hai filmon mein aake, filmon camera bahut matlab you know it's a different ball game altogether. You have to really concentrate at one thing, kyunki itna sab kuch bhi kharab ho gaya to then the whole outdoor can go for toss, whole list shooting can go for toss, it's not digital.
सो फिल्मों में आके मैंने सोचा मैं कैमरा, लेकिन वो सिस्टम में मेरे घुस गया था. मैं क्या करता, मैं व्यू फाइंडर में देखे बिना मैं शॉट समझ ही नहीं पाता हूँ. अभी भी ऐसा है बिकॉज इट इज़ इन माई सिस्टम. तो समटाइम्स हम कैमरा मैन इज टू रियली यू नो आई थिंक दे गेट ऑफेंडेड, यार ये हमारा काम है, हमारे एरिया में क्यों घुस रहे हो, तुम डायरेक्शन करो ना. तो ऐसा ऐसी फीलिंग मुझे कई बार कई कैमरा मैन से आई, लेकिन उनको पहले बताता था मैं क्या करूँ, ये मेरी कमजोरी है. मैं शॉट बोलते बोलते लाइटिंग सोचता हूँ मैं क्या करूँ. मैंने टेलीविजन में 8-9 साल तक यही किया है और वो मेरे सिस्टम में आ गया. मैं कुछ नहीं कर सकता, आई हैव टू टेल लाइटिंग लेंसिंग, वो अपने आप होता. तो कई बार कोशिश करके मैं शॉट बोल के बाहर चले आता हूँ, लिमिट ऑन द कैमरा मैन. ओके, कई बार नहीं होता. सो वो स्ट्रगल चल रहा है अभी अभी जाकर थोड़ा सा. इनफैक्ट इन नेक्स्ट 1 or 2 फिल्म्स आई थिंक I'll start doing again camera relation both. But I'm fortunate I work with really good cameramans actually. I learn with them. I do a lot of commercials where I make it a point I work with big cameramans when I do commercials because 2-3 days का काम होता है और उनके स्टाइल के बारे में पता चलता है, उनसे दो चीज़ें और सीख लेता हूँ और हाँ तो फिर मेरा ज्ञान बढ़ता है. So how do you use your knowledge of camera? How do you use that in your writing? See, as a writer, I'm a cameraman. As a writer, when I'm writing, actually, तब मेरा cameraman का switch off होता है, वो actor का switch जगा होता है, because then you have to understand character and situation and everything. And you have been interacting like with things, etc. So I've seen it in one film, I Am. What do I say? Yeah. So तब you are thinking as an actor because you are living different characters and you thinking situations through their point of view and writing scenes. Tab mere khayal se camera wagera utna aata hi nahi. I am completely, I am not a technical man at all when I am writing. Sab sari cheeze switch off hoti hain. Kaise shoot karna hai, kya karna hai, baat ki baat. Mudda kya hai, kahani kya hai, scene mein kya ho raha hai. Stick to that. Yes, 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 one point. So going back from your television to when you move to switch to movies, what brought, was that turning point and what did you take or learn? I mean, some ways you said it was a limitation, but did you take something to into filmmaking? Television se film kaise hua? Main television kar raha tha, sare shows hit the, kafi acche ja rahe the, and I was, that time I think I was the highest paid writer in television, everything was going fine, but I wanted to do something new in television. I was tired of 2 years of क्योंकि मैंने देखा टेलीविजन हर 2-3 साल में चेंज होता रहा और हम अलग अलग किस्म का काम करते रहे. लेकिन सडनली व्हेन आई स्टार्टेड डूइंग कोशिश एक आशा, इट गॉट स्टक एट वन प्लेस, चेंज नहीं हो रहा था. जो भी नए किस्म का कॉन्सेप्ट लेके जा रहा था लोग पसंद नहीं कर, चैनल वाले बोलते नो, लेट्स डू दिस. देन वो स्टैग्नेंसी आ गई थी. आई थॉट व्हाट आई मतलब कर क्या रहा हूँ, और मैं मुझे शूटिंग में बोरियत होने लगी. मुझे लगा कि आई वाज टू वेट फॉर बैकअप. तो बोला यार ये फिर काम करना नहीं चाहिए क्योंकि अभी मैं द पैशन इज गॉन, जिस पैशन से मैं काम कर रहा था तो अब क्या करें, टीवी में तो कोई कुछ नया कर नहीं रहा. So then I said movie is the best way to do it. Then I started meeting people. People started taking me seriously because a lot of people said that तुमको film करनी चाहिए, film करनी चाहिए. लेकिन ये movie director के लिए film का सपना देखना थोड़ा, लेकिन मेरे पास still I should try. I went and started meeting producers. I got really positive response. They all have seen my work. They knew me and एकता को ये पता चला. तो बोला मैं बोला नहीं एकता मेरे साथ कुछ I think I want to leave all the television shows and move to it. And then she said, no, we will produce, we will make the film. So that's how it started. Ekta was the first person who gave me film actually. The thriller that you made. Yeah. Lekin Ekta se bahut dosti thi film shuru hone tak. Aur film shuru uske baad ek do teen schedule do schedule hote hain, do schedule hua tha, chote chote do schedule. Aur hamari anban shuru kafi sari cheez ho gayi. It's perfect. Mainly what overall? देखिए क्या है, शी इज़ ऑल्सो क्रिएटिवली वेरी स्ट्रॉन्ग है और मैं भी एकदम टॉरिन हूँ और हम दोनों और हमारे आपसी आपस में कोई झगड़ा नहीं, अभी भी आज भी नहीं है, हम आज भी बहुत अच्छे दोस्त हैं. लेकिन वो एंड प्रोडक्ट कुछ और देख रही थी, मैं एंड प्रोडक्ट कुछ और देख रहा था और वहाँ पे कहीं पे क्लैश था. क्रिएटिव डिफरेंसेस कह सकती हूँ वहाँ पे. और तब मुझे लगा कि मैं भी यार ये और लोग ऐसे फिल्में बनाते हैं, ऐसी बात नहीं है. लोग पीपल सिर्फ डिस्कस स्क्रिप्ट एंड गो, मुझसे होता नहीं है प्रॉब्लम. ये वो मेरी वो खामी है
क्योंकि मैं से होता नहीं है कोई भी चीज़। मैं घर में भी व्हाइट वॉश के लिए कलर डिसाइड करना है, मैं चार लोगों से कुछ भी डिसाइड नहीं कर सकता जो मन में कर दिया। तो दैट्स इन माई पर्सनलिटी, आई कांट डिस्कस थिंग्स विद पीपल, आई एम रियल डिक्टेटर इन अ वे, बिकॉज फिल्म मेकिंग इज नॉट अबाउट डेमोक्रेसी, यू हैव टू बी डिक्टेटर, यू हैव टू डू व्हाट यू वांट टू डू। तो इसी में जाके गड़बड़ होगी वहाँ। बेसिकली यू ऑलवेज हैड अ क्लियर विजन इन योर माइंड एंड यू वांट टू गो ओनली बाय दैट, एंड व्हेन यू कैन नॉट कम्युनिकेट टू द अदर्स द प्रॉब्लम्स कम अप। Have you faced it again and again? I faced it later again, and but not so much. And because leaving your first film is most difficult. आप फिल्म बनाना है, आपको पहली फिल्म मिली है, और आप सोचिए कितनी, क्योंकि आप यही करने आए थे बॉम्बे में, और आपका सपना सच हो रहा था, आपको फिल्म मिली है, मेन स्ट्रीम फिल्म, और एक दिन आप डिसाइड करते हो मुझे नहीं करना, चाहिए छोड़ना, हाँ मैं छोड़ देता हूँ, अब जो होगा देखा जाएगा। I just walked to her, I said I don't want to do it, पहले दो तीन बार ऐसा हो चुका है सीरियलों में, तो मुझे लगा कि ये थोड़ा रुकना रुकना चलेगा, फिर बाद में फिर ऐसे में सोच रहा हूँ फिर दोस्ती हो जाएगी। लेकिन इस बार मैं एकदम फोन नंबर बदल कर फोन ऑफ करके गायब हो गया। Alright. I disappeared from the scene for 2 months. Okay. And there were a lot of talkings and यहाँ वहाँ लिखा हुआ भी आया कि maybe you know I have a good rating television, maybe I can't handle films. This was going around in the, तो मुझे लगा कि अब कोशिश करके कोई फायदा नहीं फिल्मों का, क्योंकि मेरी बहुत बदनामी हो गई, लोग समझ नहीं रहे हैं, लोग अपना अपना क्योंकि मैं एक दो प्रोड्यूसर के पास जिनसे मिल रहा था पहले, वो भी मुझसे ठीक से मिल नहीं रहे थे। मुझे लगा कि वो अभी फिल्म में ट्राई करना, फिर मैं वेंट बैक टू टेलीविजन अगेन, स्टार्टेड डूइंग शोज, बट इट वाज टफ, यू प्रोबब्ली यू नो गोइंग थ्रू सम काइंड ऑफ यू नो, तो डिप्रेशन तो होता है। हां, आई ate a lot that time. You ate a lot. I ate a lot. When I because I eat and I eat chocolates. हाँ बहुत बहुत, तो मैं बहुत खाया कुछ right. खाया सोया दो तीन दिन ये हुआ, switch off everything. हाँ. लेकिन दिमाग में तब क्या चल रहा था कि निराशा तो होती है first in some way, but accepting it कि no I can't do it और ठान लेना कि नहीं मैं करके रहूँगा, ये जो conflict जो नहीं ऐसा नहीं, मैं बहुत ज़्यादा ऐसे वो conflict, एक दिन film बना के मैं बता दूँगा उसमें जाता नहीं, मेरे लिए होता अगला कल क्या करूँगा, कल क्या करना है मेरे लिए, मेरे लिए इम्पोर्टेंट होता है कि सेट पे जाके काम करना, सो गेटिंग बिजी इमीडिएटली, यू हैव टू गेट बिजी इन समथिंग। आई रिमेंबर आई कॉल्ड एवरीबॉडी, और ऐसा कि शो था चैनल, बोला यार मैं फ्री हो गया हूँ शो करना है, तो जहाँ पे मैं फिर स्ट्रगल किया एंड दो तीन जगह फोन किया कि मैं फ्री हो गया मुझे शो चाहिए। मुझे प्यार से मिला, लेकिन मुझे समझ में आ गया कि शायद ये जो है ये लोग नहीं जुआ खेलना चाहिए, उनको लगता है कि खतरा, ये फिल्म छोड़ चुके, पहले फिल्म छोड़ चुके, पता नहीं इसे इस पे भरोसा करे कि नहीं करे, तो मुझे तो फिर मैं फिर आई रिमेंबर आई डिड सम आई स्टार्टेड द फर्स्ट टू डेज आफ्टर लीविंग द फिल्म आई डिड कैमरा, मैंने क्लैश किया कैमरा मैन का दो दिन का, फिर मैं टीवी किया, तो काम करना इंपॉर्टेंट, आई डू एनीथिंग एज कैमरा मैन एज डायरेक्टर, फिर टेलीविजन शुरू हो गया, टेलीविजन सिलसिला चला, और किस्मत जो है कभी कभार, मैं जब सीरियल करता था अजीब दासन एक शो होता था, तो देखिए मिस्टर भट्ट साहब ने एक बार बोला था यार तुम्हें फिल्म करनी चाहिए, और मैं बड़ा एक्साइट हुआ, हाँ दो तीन बार बोले यू आर मेड फॉर मूवीज, अच्छा। फिर बाद में जैसे ही वो भट्ट साहब एडिटिंग रूम से बाहर निकलते थे, मेरा एडिटर कहता था वो बहुत लोगों को चढ़ाते तुम चढ़ो मत, वो मेरे सामने ऐसे 5-10 लोगों को बोल के बर्बाद करके चले गए, और यू शुड नो एंड मैं बोला नहीं यार फिर भी एक बार जाऊँगा तो सही में मिलने के लिए। आई वेंट टू मुकेश भट्ट ऑफिस विशेष फिल्म, ये मैं फ्लैशबैक में लेके गया सर, नॉन लीनियर नरेशन दे रहा हूँ मैं तुझे मेरी फिल्मों की तरह, सो फिर सो देन आई वेंट देयर एंड बैठा रहा विशेष फिल्म में बाहर, मैं देखा वो मिल नहीं रहे, और मुझे इंतजार करने से बड़ी कोफ्त होती है, बैठे रहो सो बैठे रहा, फिर मैं बोला यार अब मैं जाता हूँ, मैं निकल जाता हूँ, तो मैं निकल रहा था तभी भट्ट साहब ने बुलाया ऊपर, ऊपर क्या देखा विक्रम भट्ट तनुजा काफ़ी लोग थे, और मैं कोने में बैठा रहा, और भट्ट साहब इतने काम में बिजी थे तो मुझे लगा कि जितने वॉर्म मुझसे हैं वहाँ पे प्लस चैनल में अजीत दासन के उतने वॉर्म तो है नहीं मेरे साथ, अभी मुझे थोड़ा सा तकलीफ हुई क्योंकि मुझे ठीक से बात नहीं कर रहे यार, मुझे ठीक से मिलवाया भी नहीं ऐसा लग रहा था, तो मैं चुपचाप फिर निकल के आ गया।
फिर 3 साल तक कोई मुलाकात नहीं की उनसे। मुझे लगा कि सही में वो एडिटर मेरा सही बोल रहा है, वो चढ़ाते हैं लोगों को और खुश करने के लिए। मुझे दिल्ली एयरपोर्ट पर मिले भट्ट साहब, क्या करो? तो सर एक फिल्म मिली थी, छोड़ दिया और अभी टीवी कर रहा हूँ। अच्छा, तेरा नंबर वही है? मैंने बोला नहीं सर, नया चेंज कर दे देता हूँ। नंबर दिया उन्होंने, वो बॉम्बे आए तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया एंड मैं शूटिंग कर रहा था उसी टीवी सीरियल की और उन्होंने स्क्रिप्ट भेजा एंड मुकेश जी से मिलवाया। और आई थिंक तो ओनली आई एम रियली बिकॉज वो एक वरदान की तरह था, मतलब भट्ट साहब को बुलाना मुझे फिल्म देना, क्योंकि मैं उस कैंप को बिलोंग भी नहीं करता था। आई थिंक आई एम द ओनली पर्सन हु डजंट वाज नॉट ग्रूम्ड इन दैट कैंप एंड मेड फिल्म फॉर देम, क्योंकि हमेशा सारे डायरेक्टर्स आप देखेंगे यार वहीं पे असिस्ट किए हैं वो, तो आई वाज नेवर पार्ट ऑफ दैट कैंप एट ऑल। या सो साया एंड आई थिंक आई विल ऑलवेज होल्ड टू व्हाट्स अबाउट व्हाट हैपेंड, इट वाज नॉट रिटन बाय मी, द स्क्रिप्ट केम टू मी। आई थिंक आई वाज द लास्ट पर्सन हु बिकेम पार्ट ऑफ दैट फिल्म बिकॉज़ जॉन वाज कास्टेड। गाने एक दो हो गए थे, काम चल रहा था, स्क्रिप्ट भी हो गया था, डायलॉग सब हो गया, मैं सबसे लास्ट में आई थी। दे वर लुकिंग फॉर द ब्रेक डॉग टू ब्रेक दैट फिल्म एंड आई केम ऑन बोर्ड इन द एंड। एंड हाउ इम्पोर्टेंट वॉज द स्टोरी एट दैट पॉइंट फॉर यू कि मैं इस तरह की स्टोरीज ही डायरेक्ट करूंगा और बस मुझे जो भी मिल जाए मैं डायरेक्ट करूंगा? उससे मुझे फिल्म बनानी थी, आई वॉन्टेड टू गो ऑन फ्लोर एंड डायरेक्ट अ फिल्म एंड फिनिश अ फिल्म। तो उस वक्त ये था कि मुझे फिल्म खत्म करनी है, पूरी पूरी खत्म करनी है और सो दैट वाज इट। और लेकिन मुझे पहला फिल्म खत्म होते होते मैं बहुत खुश नहीं था। आई थिंक तानिया उस वक्त मुझे असिस्ट कर रही थी और हम लोग एक बार फिल्म जब फाइनल एडिटिंग में देखे बोले यार मजा नहीं आया, बिकॉज आई सी इट एन ऑडियंस और मुझे एज एन ऑडियंस देखते मुझे लगा यार थोड़ा सा आई डोंट नो थोड़ा सा चल, क्योंकि मेरे दिमाग में ना भिलाई छोटे स्मॉल टाउन का सॉफ्टवेयर है, मैं पिक्चर वैसे देखता हूँ हमेशा, मैं मल्टीप्लेक्स ऑडियंस सोच नहीं देखता हूँ, तो मैं ऐसे जज करता हूँ चलेगी नहीं चलेगी। और तो मुझे लगा गड़बड़ लगा, मुझे गड़बड़ लगा ओवरऑल, मुझे लगा कि इट्स नाइस बट आई विल सी द फिल्म, आई एंजॉय द फिल्म, आई विल नॉट गो आउटसाइड एंड रिकमेंड पीपल टू कम एंड सी द फिल्म, दैट्स व्हेन द फिल्म वर्क्स एक्चुअली। इट वाज नॉट व्हेन यू आर मेकिंग अ फिल्म विद स्मॉल स्टार कास्ट, मोर पब्लिसिटी सी फिल्म चलती है, अब लोगों को बाहर जाके बोलो फिल्म देखो आके और देखेंगे, तो मुझे लगा कि शायद ये फिल्म देखने में लोगों को रिकमेंड ना करूँ। और मैं बहुत सेल्फ क्रिटिकल होता अपने काम के बारे में और ऐसा हुआ ये मेरा फिल्म रिलीज के 2 हफ्ते पहले तक मेरी ये धारणा थी, लेकिन धारणा बदल गया 1 हफ्ते बाद। और ये हमारे इंडस्ट्री में ट्रायल्स हो गए और ये कुछ ट्रायल्स होने शुरू हुए संडे से, तो संडे से लेकर थर्सडे तक ट्रायल्स हुए बहुत सारे, लोग आके देखते रहे। भट्ट साहब बॉस very nice enough to call everybody because I was a new director, he really wanted to give me confidence, he called everybody aur log aake dekhte rahe aur sab bahar aake mujhe mile aur bahut tareef ki meri, very nice, good work and good job, lagti nahi tumhari pehli film hai, aur main thoda chauda ho gaya, acha kuch kuch maine kuch ho gaya hoga yaar, acha kaam hai khama kha, meri team bhi sir aap khama kha bolte ho, it's good, people are loving it, it's a nice film, ओके इट्स नाइस फिल्म। थर्सडे आई रिमेंबर वन ऑफ द एनडीटीवी वन ऑफ द जर्नलिस्ट फ्रॉम एनडीटीवी कॉल्ड मी, आई रिमेंबर द नेम राम, ही कॉल्ड मी एंड ही सेड अनुराग वी टेक दिस अ व्यू फ्रॉम द ऑडियंसेस 3 o'clock आफ्टर द शो एंड इट कम्स 1 घंटा लेट हम लोग डीलिंग करते हैं, सो गिव मी आइडिया दैट यू डू इट बिकॉज इट इज योर फर्स्ट फिल्म, यू आस्क ओपिनियन फ्रॉम द ऑडियंस। I called Bhatt sir, Bhatt sir ye karna chahiye ki haan karo karo, you should go and face them, yes I will do it because by the time I was confident ki chalo achhi hai sab achhe hi bolne wale hain, to main 12 baje ki show mein ya cinema se liya bol gaya aur aadhe se bhi kam bhara tha aur film ke 10 minute mein ek kuch scene aata tha jisme ki trial room mein sare chauk jaate the, it was really get shocked, it was a horror film, cinema se log hans diye us waqt जैसे उसी में बोला अरे ये तो उल्टा हो रहा है। फिर 2-3 कपल इंटरवल के जस्ट पहले उठ के बाहर गए, मैं बाहर निकला बस वही डिप्रेस आई टॉल मुकेश जी सर ये तो फ्लॉप है, मुकेश जी नो बेटा क्या बोल रहा है, पंजाब में ये कर रहा है और पंजाब में फलाना बिजनेस एंड दिल्ली ही जस्ट स्टार्टेड बिल्डिंग बिजनेस, तो उड़ीसा का हाल वही होता है जब
मतलब किसी मोहल्ले से लड़की भाग जाती है ना, सबसे बाद में बाप को पता लगता है, फिल्म फ्लॉप होने में ना सबसे बाद में बाप को पुलिस को पता चलता है। हुआ ये, दो जर्नलिस्ट वेर स्टैंडिंग आउटसाइड गेटी गैलेक्सी, आई से मैं जो गेटी गैलेक्सी नहीं आना भाई, कुछ मल्टीप्लेक्स में आ जाओ, आई कांट डू इट इन गेटी गैलेक्सी, आई विल डाई। एंड दे सेड ओके, कहाँ, मैं बोला फिर यहीं पे आ जाओ सिनेमैक्स में कर लेते हैं। दे केम टू सिनेमैक्स, आई टोल्ड माई माइंड दैट पीपल विल आस्क आई लास्ट क्वेश्चन ओनली टू ओल्ड पीपल, मिडिल एज पीपल, औरतें, मैं लड़कों से तो पूछूंगा ही नहीं। तो मैं जब बाहर निकले सर, पिक्चर कैसी लगी, फिल्म कैसी लगी, पूछ रहा था, किसने बोला, गाने अच्छे थे, लोकेशन अच्छा था, फिल्म क्या, कोई नहीं बोला। एक लड़का फुदक रहा था कैमरे के सामने आने के लिए, और आया, और आने के बाद उसने शुरू किया बोलना कि बकवास पिक्चर, टाइम बर्बाद, पैसे बर्बाद, ऑन माई फेस। जब टेलीकास्ट हुआ था, रिमर तानी जस्ट फेल लाफिंग ऑन द फ्लोर, यू नो, क्योंकि इट वॉज वेरी फनी, यू नो, डायरेक्टर के मुंह पे बोला, उसको पता नहीं डायरेक्टर से बात कर रहे हैं। एंड देन फिर बाद में एक और बंदा आया, लेकिन वो एकदम क्रिटिक की तरह बात किया, दैट ये शायद इस डायरेक्टर की पहली फिल्म है और उसने बहुत अच्छा काम किया है, उसको स्क्रिप्ट अच्छी मिली होती तो और अच्छा करता, लाइक ए क्रिटिक, ही वाज प्रेजिंग डायरेक्टर। सो आई डिडंट से आई वाज डायरेक्टर, आई सेड ओके नाइस, आई रियली फेल बैड दैट नो एटलीस्ट कोई एक बंदा तो है जिसे मेरा काम अच्छा लगा। सो आई वाज नॉट सो डिप्रेस्ड, आई साइंड ऑफ दिस अनुराग बासु एंटिटी, खत्म। वो लोग चले गए, मैं अपनी गाड़ी के पास गया, जो बंदे ने मेरी बहुत तारीफ की थी वो आया मेरे पास, हेलो सर, हाँ सर आपने पहचाना मुझे, नहीं मैं आपके ऑफिस में आता था तारा के टाइम पे, सर मैंने नया फोटो शूट करवाया करके उस टाइम जेब से एल्बम निकाला। oh, no. तो मैंने बोला यार ये कुछ मुझे दो दिन बाद मिला था, दो दिन एक्सेस, तो दैट वाज अ बिग लेसन, साया वाज अ बिग लेसन, आई सेड दैट यू हैव टू बिलीव ऑन योरसेल्फ, डोंट बिलीव इन पीपल, ट्रायल्स आर बेकार, कुछ फर्क नहीं पड़ता, कोई आपको सच नहीं कहता है। yeah. और yeah. तो बहुत सारी, द फर्स्ट फिल्म वाज, यू नो, लॉट ऑफ लर्निंग फ्रॉम फर्स्ट फिल्म। पर उस टाइम सच सुनने की हिम्मत रहती है क्या, व्हेन दिस वन इज योर फिल्म गेट्स रिलीज्ड, डू यू रियली वांट टू नो व्हेन पीपल रेडी योर फिल्म? इट्स नॉट लाइफ एंड इट्स जस्ट अ फिल्म, स्टिल दिस इज अ डॉ, बिकॉज़ यू हैव टू मूव ऑन। या आई थिंक फेल ओनली स्किप्स फेल्स एवरी टाइम, स्क्रिप्ट एंड द इकोनॉमिक्स आर द, दिस आर द टू थिंग्स, या तो फिल्म आप ओवर बजट बना देते हो और या तो स्क्रिप्ट अच्छी नहीं होती, ये दो चीज में फिल्म फेल होती है मुझे लगता है। और फिर मुझे लगा कि भट्ट साहब सेड द सेम थिंग, कि जब मैं नेक्स्ट फिल्म मर्डर की बात हो रही थी तो मैंने रिक्वेस्ट किया कि मैं लिखूंगा सर, तो वो समझ गए कि बोलते इसको लिखने दो यार, इसको यू नो ही विल रिक बेटर इफ ही राइट्स, मतलब यू नो वी शुड नॉट गिव, सो आई बिकॉज देन वे बिकॉज व्हाट्स अप राइट्स ऑल द स्क्रिप्ट्स देयर, सो देन ही रियलाइज दैट यू नो मे बी आई विल डू अ बेटर जॉब टू राइट इट माई सेल्फ। सो यू गॉट इन्वॉल्वड इन द स्टोरी ऑफ मर्डर, सी सभी जानते हैं मर्डर वॉज ऑलवेज बैक फ्रॉम इंग्लिश फिल्म, एंड बट आई रियली वॉन्ट टू राइट, आई डिडन्ट वॉन्ट टू डू बिकॉज my earlier film was also an inspired film, but it was you know not very different from the film. मुझे उसकी बड़ी खौफ थी, मुझे लग रहा था कि कुछ अलग क्यों नहीं किया हमने। और फिर जब ये दूसरी फिल्म आई तब मैंने बोला नहीं मुझे इसको लिखना, तो आई थिंक माई होल अटेम्प्ट वॉज फॉर, लेकिन मर्डर का जो था ना मर्डर लिखना वॉज, आई एम नॉट वेरी, भले ही वो प्लैटिनम जुबली हुई, इतने पैसे कमाए, इट्स अ कल्ट फिल्म, बट आप मुझसे पूछें तो उस वो दिल से नहीं लिखी गई थी, दिमाग से लिखी गई थी, उसमें हर एक सीन ये लिख के सोच के लिखा गया था मुझे हिट चाहिए, मुझे अब हिट बनानी है, अब लोग ताली बजाएंगे, सीटी बजाएंगे, लोग देखने आएंगे, यही ताली मांगे, तो मिला, लेकिन बिकॉज आप एक दिल से लिखना होता है, एक दिमाग से लिखना होता है, तो वो जो सीन्स लिख रहे थे और शूटिंग भी कर रहे थे, क्योंकि आई वॉज सो इनसिक्योर, आई रियली वॉन्टेड ए हिट एंड आई वॉज डूइंग एवरीथिंग इन दैट फिल्म, बजट वाइज फिल्म वाइज, की वो हिट चाहिए अभी। उस वक्त जिस जमाने में हमने हम लोग इंडस्ट्री में आए थे, व्हेन साया एंड व्हाट हैपेंड, इट्स नॉट दैट वी डिडंट हैव ओरिजिनल स्क्रिप्ट्स और ओरिजिनल आइडियाज, बट इट वाज अ ट्रेंड गोइंग ऑन, लोग पूछते थे कौन सी फिल्म बना रहे हो, कौन सी फिल्म किए थे, कौन सी अंग्रेजी फिल्म बना रहे हो, यही चल रहा था चारों तरफ। और अगर आप कोई फिल्म नहीं बता पाते, आप अगर आप स्क्रिप्ट लेके, स्क्रिप्ट लेके जाने से अच्छा आप अगर फिल्म लेके जाओ तो आपको फिल्म मिलने के चांसेस ज्यादा थे। The producers, I think all my you know fellow filmmakers agree with me, because this is what was happening that time all around, and I wanted to make films. It's not that I didn't knew when the script came to me from where it is inspired. मुझे पता था, क्योंकि मुझे याद है मुझे जब पहली फिल्म मिली, स्क्रिप्ट मिली, और मैं बहुत खुश हुआ, और मैं बैठ के मेरे एसिस्टेंट को सुना रहा था, मेरे 5-6 पेज के बाद किसी एक एसिस्टेंट ने बोल दिया सर ये तो फलानी फिल्म है, अच्छा तो वो हो गया। एंड फिर बाद में दूसरी स्क्रिप्ट मिली, मुझे याद है जब मर्डर अमोल शेड़के साहब लिख रहे थे पहले, और
वो मुकेश जी के साथ मीटिंग हुआ एंड सो मैंने अमोल को बोला अमोल आइडिया बता मुझे डोंट जस्ट टेल मी द बेसिक आइडिया ऑफ द फिल्म व्हाट वाज इट एंड देन आई सेड सर यू नो लेट अमोल आल्सो राइट लेट मी आल्सो राइट सो टेकिंग व्हाट एवर द आइडिया यू वांट टू मेक दैट फिल्म ठीक है then my producer wants to make that film particular film so I can't completely move away make some Z film I have to make a film so I wrote a film around that idea which was very different from the original film and that's how it began and no I didn't know whether they will say yes or not I came and narrated the whole film taking that risk aur bahut aisa ho sakta tha ki puri film ko meri likhi film ko na karke Amol Shirke ko hi likhne bol de aur Amol bhi likh raha tha main bhi likh raha tha to maine bola main kuch alag twist deta hu और मैं फिल्म बिना देखे लिखता हूँ अमोल फिल्म देख के लिख रहा हूँ सो ये और तो मैंने बोला मैं कुछ तो मुझे अलग कुछ करना था तो देन आई वेंट केम एंड नरेटेड द फिल्म टू हर्षवर्धन मुकेश एंड दे लव्ड इट दे रियली लव्ड इट एंड लेकिन जब आपके पास एक साया और मर्डर हो गया एंड जब पीपल आर कॉमिंग देन यू कैन राइट ओरिजिनल लाइक गैंगस्टर सो देन So then you decided, okay, I'm going to write again, my film. No, people had confidence as me as a writer, na. But sir, I couldn't have confidence as a writer right. till murder happened. Your confidence also grew after that. No, my confidence was always there. And maybe Bhatt sir thought that TV writing wala film nahi likh payega. I TV likha tha, shayad. And Bhatt sir ki team thi, but main bahut baad mein aaya. They had team. I can't just go there and disturb the whole thing. Yes. That I'll write, I will do this, I'll do that. Right. I was very humble because I had to work with the team and the system which wishes me working there. They had writers, they have dialogue writers. Right. I was a director. और मुझ में इतनी हिम्मत थी बोलने की सर मैं इसके साथ नहीं करना है मैं लिखूंगा तो I took a time to just you know कहाँ पे अपना को धीरे से बचाना and then came gangsters so tell us about that from your experience as to how did you take now your newfound success and of course, you made it original, and then again you had a theme of it was a dark film again. It was darker actually than murder in some ways. There was betrayal in it, and that kind of. I think gangster setup is just a coincidence in the film. It's just basically a love triangle. So, पहले तो कहानी दिमाग में आई that betraying somebody. Yes, it's just a love triangle. Then I think best ways to set it up in a इसके क्या हुआ ये डिस्कशन हम लोग भट्ट साहब के वहाँ बैठ के ना काम कम होता है डिस्कशन ज्यादा दुनिया भर की बात है पॉलिटिक्स ये वो तो आपकी आई थिंक वन ऑफ दिस डिस्कशन विदाउट टेकिंग द नेम ऑफ द गैंगस्टर आई विल टेल यू कि दैट नो ही सेड मे बी दैट टाइम स्टैडिशन वाज हैपनिंग ऑफ दैट गैंगस्टर ही सेड मे बी द गर्लफ्रेंड वाज अ मोल दैट वाज अ रूमर आई सेड या अरे मुझे लगा कि ये तो अच्छा है यार कुछ हो सकता है इस पर Then I said, "Bhatt sahab, this is an idea." Bhatt sahab said, "Ha, Bhatt sahab just called me next morning. He also gave me. He extended my idea and told me again. So I wrote on this book. Then I wrote the whole film. 3 weeks, 4 weeks, 3 weeks I think. Bhatt sahab was listening. And also, my metro was ready. That was the gangster. Really? Ha, that I had two scripts ready that time. I had to decide which one to do first. So for me, the gangster shoot. फिर गैंगस्टर शुरू करते करते मुझे लगा मेट्रो ये कोई मल्टी स्टोरी सलाम इशू बना रहा है मुझे लगा उस मेट्रो कर देना चाहिए था मुझे मैंने माय फिल्म गुड आई बी द फर्स्ट फिल्म लाइक दैट सो लेकिन सब फिल्म की डिस्नी होती बिकॉज़ एट दैट टाइम इट वाज बिकमिंग अ ट्रेंड ऑन दीस मल्टी पैरेलल स्टोरीज सलाम इश्क आई थिंक मेरे से पहले जस्ट व्हिच वाज मल्टी ट्रैक्स बट आई थॉट माय फिल्म विल बी द फर्स्ट वन होता है ना इंडस्ट्री में दो तीन लोग ऐसा सोचते हैं Okay. And with Metro again, the theme of infidelity came up. Murder also infidelity was there, and then a wife who is looking back on lost love that kind of comes back in Barfi. Are you very attached to this kind of a subject where you talk about lost love or the feeling that the conflict that goes on, like it went on in the Shilpa Shetty character's mind, also the conflict of whether to leave or not for love. And then eventually she doesn't. And then in the second Barfi also the wife doesn't. She leaves the lover again and then regrets it. So is there somewhere subconsciously it's a carry forward of the same theme somewhere?
I never thought have I would be strong just, feelings towards this. You know what happens is not not the particular story as say, but you know what I love to see. I think I write better when I see the film through women's protagonist eyes. You know, if I see through them, if you see all the films of mine. Yes, they are told through. Kiski kahani hai? Murder Malika ki kahani thi. Gangster Kangana ki kahani thi. Metro tino ladkiyon ki kahani thi. Guides भी जब मैंने तो आई बार बार ही कहानी थी बिकॉज सो ये अपने आप होता मुझे लगता है कि मुझसे कहानी अच्छी लिखी जाती है जब ऐसा होता है आई थिंक मेल प्रोटैगनिस्ट बहुत रूखा बना देते हैं लेयर्स नहीं आते हैं डेप्थ नहीं आता है और मायने बदल जाते हैं तो मुझे लगता है कि लड़कियों की नज़र औरतों की नज़र से देखो तो कहानी अच्छी होती है तो ये एक रीज़न है और अनदर रीज़न इज मे बी यू नो जिस तरह की जिंदगी आप जीते हैं कभी ना कभी मैंने भी बहुत इश्क किया है I had extramarital affairs also. तो वो मेरे लाइफ में भी हुआ ऐसा और पकड़ा गया हूँ झगड़े हुए और फिर दोस्ती हुई है सो ऐसा होता रहता है तो जो आपकी ज़िंदगी में चलता है वो कहीं ना कहीं आपके फिल्मों में रिफ्लेक्ट करता है क्योंकि मुझे याद है when I was watching Metro, my wife turned around and looked at me like that because in a scene when Shilpa reads a message of KK and KK Scott, it just happened 6 days before I was shooting that film. It happened with my life. Tani read an SMS. I said, what is this? So, ye, I think what jo hota hai zindagi, wo kahin na kahin reflect karta hai aapki filmon mein. Aur, I was a restless soul. And, wo meri filmon mein dikhta hai. That's why it comes out as very honest story and they appeal to the audience. Haan. I don't hide anything. There's no hidden skeleton of my life, you know, or anything. There's no, I say, नहीं कि मतलब अक्सर ऐसा होता है लोगों के दो अलग दो ज़िंदगियाँ जीते हैं पता नहीं चलता है. हाँ, so लेकिन मैं ऐसा करता नहीं और फिल्मों में दिखाया था. I didn't see it never failed for me. People actually they were very kind enough that लोग ऐसे कहते रहे कि अनुराग की फिल्म नहीं लेकिन फिल्म तो मेरी थी और अगर वो फेल हुई तो मेरी वजह से हुई है. डायरेक्शन एक्शन कट मैंने बोला फिल्म में इंटरफेरेंस अगर बोलते हैं लोग हुआ है तो मैंने होने दिया ना तो गलती मेरी है डायरेक्टर सी स्टोरी अगेन द स्टोरी डिडंट केम कम फ्रॉम मी दैट्स द ओनली थिंग आई रियलाइज द स्टोरी हैज टू कम फ्रॉम इनसाइड मी वेयरएवर द स्टोरी हैज नॉट कम फ्रॉम इनसाइड मी इट हैज फेल्ड आई रियलाइज आई विल नेवर डू दैट अगेन साया वाज द स्टोरी जहां जब भी मेरे कैरियर में जब भी कहानी मुझे दी गई करने के लिए और मैंने लिखा नहीं है या तो कहानी दी गई मैं स्क्रीन पे चलो लिख दिया अपने आप तो भी बच जाती है लेकिन जब अब दोनों मैंने सिर्फ स्क्रीन पे में था लेकिन देयर वाज प्रॉब्लम हर्ट आकाश खुराना एक स्टोरी ऑफ राकेश रोशन सो मुझे लगता है कहीं पे ना आपकी आपकी खुद की पर्सनैलिटी फिर आपकी खुद की पर्सनैलिटी आपको डालनी पड़ती फिल्म में और जब आप ऐसे कुछ लोगों के साथ काम करते हो या किसी और के साथ काम करते हो ये मेरी खामी है ये नहीं कह रहा मेरी अच्छाई है इट्स वेरी डिफिकल्ट टू गेट इन समबडी एल्स शू किसी कहानी को लेकर करना ये लोग करते हैं बहुत अच्छी तरीके से करते हैं मुझसे नहीं होता है So many good films are made by somebody else's writer or director, somebody else. वो इतना अच्छा करता है। मुझसे शायद नहीं होता है। So you think that Kites had a good story and you could not get into, you know, relate with it? Or the other way around? नहीं, बनाते वक्त ही नहीं ठीक नहीं था। बनाते वक्त यही नहीं लग रहा था गड़बड़ हो रही है। क्योंकि सब तो डिस्कस करते थे बैठ के। And why, and we all used to discuss, we all used to write, the scenes were made. It was a different process. We used to write in a meeting of 4-5 people. Not like other places when I am writing in some coffee shop or somewhere or कहीं पे मतलब अपने हिसाब से काम कर रहा हूँ अकेले तो अभी यहाँ पे ये एक प्रोसेस था और लेकिन एक तरह से फिल्म देखो नहीं थी इट वॉज आई से आई वुड हैव फेल अगर फिल्म कुछ सेम क्लीशे बना के फेल होती ना तो मुझे बहुत दुख होता हमने कुछ नए करने की कोशिश की एंड फेल एंड वी फेल नॉट इन ऑल हर जगह उसमें It was the third highest and fourth highest grosser of the year. It is called flop. I have never heard this. And the third highest grosser of the year, it's a flop because the film mahangi thi. Film ka the economic of the it was not economically viable and that failed it on the over budget. It was just and I don't think this is it's just system of फिल्म बनती कितने में जाती कितने में क्या होता है करते करते कुछ इतना बड़ा पावर अमाउंट हो जाता है जिसमें कि फिर आपको तो 100% गारंटेड यहाँ पे जहाँ पे आप 100 करोड़ बिजनेस की बात करते हैं फिल्म लीजिए 100 करोड़ और नॉट एंड इवन योर फिल्म इज बजटेड एज 100 करोड़ हाउ यू आर गोइंग टू मेक प्रॉफिट सो
एक तो वहाँ पे और थिंक ओवरसीज में इफ आई आई हैव नॉट अ पॉजिटिव मैंने कुछ उससे क्या होता है आई वांट टू बी पॉजिटिव थिंक पॉजिटिव तो मैंने काइट सिर्फ अच्छाइयाँ ली हैं और आई सिलेक्टेड I did selected reviews which only wrote good things about kites. I didn't read bad reviews which wrote bad. You came to know अच्छा one star में पढ़ूंगा ही नहीं आगे. मैं हाँ ये नहीं क्यों था आप depressed हो जाते फिर आप नए फिल्म में काम नहीं फिर आप depression में रहते हो. When you get depressed then how you are going to work on it is going to affect your next film. But I was very happy when I saw because all my earlier films were not even people overseas think were finding worth reviewing it. Forget bad reviews good reviews reviews नहीं की कभी. New York Times, Washington Post, Hollywood Reporter, Seattle Times, Telegraph, UK, Kabhi. Now you go to Rotten Tomatoes, it is still running 82%. And you have good reviews of 4-star, 5-stars all around the world. Except Indian press. यहाँ पे एकदम उखाड़ दिया लेकिन यहाँ से बाहर आप हर जगह देखें इट हैज सच ए गुड पॉजिटिव रिव्यू एंड इट गॉट Released in 60 countries, the distributors of 60 countries bought that film, it says it all. Yeah. People again here didn't write one thing, another positive which I took from Kites is, it was the first film which ran in US box office in top 10. It was a big thing. US box office mein top 10 mein pochna badi baat hoti hai. UK poch jaati Hindi film mein, US mein nahi pochti. So, and with all the big film released that year, there were so many, Iske Saath Iron Man, bahut saari film released. तो मैं इसे वही लेके जा रहा हूँ आई डिसाइडेड हाँ टू बी पॉजिटिव ठीक है फिल्म पिटी है मेरे वजह से पिटी है और कोई ऐसा कोई जिम्मेदार नहीं मैं भले ही कहता हूँ क्या होता है मैं आर्टिकुलेटली चीज़ें कहता नहीं हूँ प्रेस में समझ नहीं पाता कैसे कहना तो मैं कहता हूँ कि इट वॉज डेमोवी और सब मिल के काम किए लेकिन इसका मतलब यही नहीं कि दोष किसी और पर मर रहा हूँ दोष मेरा ही है बट वो प्रोसेस था काम करने का तो मैं कहता हूँ कि उस तरह से की गई फिल्म और जैसे यशराज में ऐसा काम होता है अच्छा होता है तो उसके डायरेक्टर ऐसे काम करके अच्छा फिल्म बनाते हैं कई जगह प्रोडक्शन हाउसेस में ऐसा होता है मुझसे नहीं होता तो गलती तो मेरी है सो यू डिसाइडेड टू टेक बोथ द पॉजिटिविटी एज़ वेल एज़ व्हाटएवर यू फील या एवरी फेलियर इज अ लर्निंग एक्सपीरियंस आपको पता चलता है कि इसमें क्या-क्या गलत हुआ आपको आगे रिपीट नहीं करना बट डिड यू टेक अ काइट्स बिकॉज़ प्रायर टू दैट यू हैड मेड फिल्म्स विद या मुझे बड़ी पिक्चर बनानी थी मुझे गाड़ियाँ उड़ानी थी मुझे एक्शन करना था मुझे जो फिल्म बड़ा फिल्म स्टार भी चाहिए था नहीं मुझे ये सब प्रोडक्शन हां प्रोडक्शन और मिला ही पूरा कर दिया हां मुझे तो गाड़ियां पर स्टार चाहिए सीक्वेंस करेक्ट करेक्ट कार चाहिए सीक्वेंसेस करनी चाहिए मुझे हेलीकॉप्टर से शॉट लेना था मैं वो मेट्रो गैंगस्टर वो रीजन था आई रियली वांटेड टू यस या डू समथिंग डिफरेंट आई डिडंट वांट टू मेक अनदर फिल्म लाइक मेट्रो और गैंगस्टर और ये फिल्म मुझे आई और मैं बोला अरे वाह देखो दो हफ्ते बाद बर्फी सुना रहा था काफी रेडी था आई थिंक उसको मैंने दो नरेशन दिया रणवीर को और रणवीर सेज द नरेशन गिवन टू हिम एंड द फिल्म इज क्वाइट सेम सो फिल्म में मेरे पहले नरेशन और फाइनल मैंने सबको नरेशन नहीं दिया पूरी शिद्दत के साथ रणवीर को दिया रॉनी को दिया और आई थिंक द फिल्म मेरे पहले नरेशन जैसे ही है प्रियंका नहीं प्रियंका हमेशा कंप्लेंट करती थी कि मैंने उसे ठीक से कहानी सुनाई नहीं नरेट नहीं किया स्क्रिप्ट नहीं दी उसके पीछे दो रीजन है जिसमें प्रियंका को सुनाने गया आई वाज नॉट कन्विंस दैट शी इज गोइंग टू चिल्ड्रन जब आप हाफ कन्विंस होते हो ना आपका नरेशन भी उसके कन्विक्शन हाफ हो जाता है आप ठीक से सुनाते नहीं तो क्योंकि मैं सुनाते सुनाते दिमाग में ही चला था करेगी करेगी नहीं करेगी कर पाएगी ही शी इज द वन तो आई डोंट नो आई गेव वेरी बैड नरेशन देन आई सेड आई स्टॉप द नरेशन आई सेड यू नो बीसी आई एम नॉट श्योर यार एंड उसको लगे तो आया सुना दिया बोलता खुद ही नॉट श्योर but with this a very peculiar character PC have to really I know you can pull it off and you are a very good actress but how I don't know kahin pe jinne character mein Priyanka Chopra dikhni shuru ho gayi na film mein bola fir kaam nahi karega and we have to really work hard to how to not it's very tough thing you know she is a big star aur aapko audience should just fall in love with Jilmin aur Priyanka Chopra ne kitni achhi acting ki hai ye jaise hota hai na fir gadbad ho jata hai so then फिल्म से निकलने के बाद लोग कहें
प्रियंका चोपड़ा ने चेक नहीं की नॉट वाइल वॉचिंग द फिल्म. सो देन शी गेव मी टाइम फॉर 3 डेज वर्कशॉप के, और शूटिंग के दौरान भी मैंने उसको सीन्स कम दिए, बताया नहीं क्या हो रहा है आगे से, क्योंकि झिलमिल के कैरेक्टर को जरूरत नहीं थी जानने की कि उसके आसपास क्या हो रहा है. और नॉन लीनियर वर्जन भी लिखा है. वॉज द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द विल कम टू द नॉन लीनियर लेटर, द वुमन प्रोटैगनिस्ट बीइंग द सेंट्रल प्रोटैगनिस्ट इन अ वे ऑफ हु इज टेलिंग द स्टोरी, वो शुरू से था आपके दिमाग में मैं इसी तरह से कहानी कहूंगा? हाँ वो शुरू से ही था. शुरू से ही था. ओके. वो शुरू से ही था. और यहाँ पे भी देखिए कहीं आपकी लाइफ के एक्सपीरियंस काम में आते हैं. बहुत पहले स्कूल टाइम में कॉलेज टाइम में I had a girlfriend, और लॉन्ग डिस्टेंस था, चिट्ठों में नाम पता नहीं था, और बट आई रियलाइज दैट शी वॉन्टेड ए प्रॉपर 8 घंटे की ड्यूटी वाला सिक्योर लाइफ. और जैसे ही उसे पता चला कि मैं इंडस्ट्री में आ रहा हूँ, विच वॉज इन सिक्योर लाइफ एंड आई वॉज गुड स्टूडेंट, उसे बहुत मुझे चिट्ठियों में कन्विंस करते थे आप इतने अच्छे स्टूडेंट हो, आप खो जा रहा हूँ, मुझे इंडस्ट्री में आना है, मुझे कुछ नया करना है बस. एंड उन्होंने तुरंत मुंह मोड़ लिया. तो ये मुझे कटकता रहा कि मतलब प्यार तो मुझसे करती थी वो, फिर ऐसा क्यों किया, ये सिक्योरिटी क्या होती है? सो तो इसीलिए कहानी उसकी हो गई श्रुति की. और ये कहानी मैं लॉन्ग में बताता हूँ, जैसे पहले मैंने कहानी लिखी और पहले वो 2 पन्ने की कहानी लिखी, फिर उसको मैंने उसमें ऑलरेडी एक डफ एंड डम कैरेक्टर था, उसमें ऑलरेडी एक ऑटिस्टिक थी और ये श्रुति नहीं, नॉर्मल लड़की थी, श्रुति नहीं थी उसमें कहानी से, दोनों की थी वहाँ स्पेशल की, दोनों की कहानी, दोनों की रिलेशनशिप के बारे में वो अलग कहानी थी जिसका इस कहानी से कोई लेना नहीं, लेकिन वो दो किरदार थे. फिर बाद में ये श्रुति का, देन आई थॉट यू नो स्टोरी में पॉइंट ऑफ व्यू दैट यू नो सॉरी फॉर यूजिंग दिस वर्ड बट टू मेक इट टू एक्सप्लेन दिस आई हैव टू यूज दिस वर्ड नॉर्मल एंड एबनॉर्मल और नॉर्मल एवरेज स्पेशल पीपल वी आर नॉट. सो वो ये जो लोग इतने खुश हैं दे फाइंड हैप्पीनेस इन वेरी स्मॉल लिटिल थिंग्स एंड वी डोंट, आई हैड टू हैव दैट कंपैरिजन इन दिस फिल्म कहीं पे ये दोनों का पर. तो इसीलिए कहानी इसके नज़र से नहीं, तब ये फर्क नज़र आया. कहानी बहुत घूम फुर के खींची बन के फिर बाद में तैयार होगी, आप कई रिलेशन में कुछ कितना कुछ लिखते हैं आप भूल भी जाते हैं बाद में कि आपने क्या क्या लिखा था. पहले तो किडनैपिंग था ही नहीं मेरे ख्याल से, जब मैंने पहली बार लिखा देयर वाज नो किडनैपिंग, ये गायब हो जाती है लड़की की, शी जस्ट डिसअपीयर्स वन डे बिकॉज शी फील्स यू नो आई हैव बीन मुझे जेलस बोलो वो बहुत अजीब है इस ऑब्सेशन जेलसी, शी जस्ट वॉक्स अवे जिमिल वन डे एंड शी डिसअपीयर्स. बर्फी एंड श्रुति टुगेदर दे स्टार्ट लुकिंग फॉर हर एंड दे फॉल इन लव अगेन टुगेदर बैक अगेन व्हाइल दे आर लुकिंग फॉर हर एंड And they fall in love, and they find her, and he goes back to her. It was a simple story. Yeah, ऐसा भी हो सकता था. And there was no kidnapping, anything involved. But when you have to write logically, skip through, going through a person who is suffering from autism, तो वो कहानी कहीं और चली जाती है. आप logical meaning नहीं होता फिर वहाँ. And when I wrote this linear, I thought कि maybe it's not holding so much of interest. This is a nice film. लेकिन audience is moving ahead of me. Now how to keep audience behind me? That's how the thriller angle came. कि इसको क्या इसमें tag रखें, hook रखें, जिससे कि audience मेरे पीछे हो, audience मेरे सामने ना हो. And अभी यार वो predictable हो रहा था जो मैंने कहानी पहले लिखी थी.
to end up it, then and then I wrote one day, and it just takes me one night actually to write a different version. So I wrote one different version with the kidnapping. Next day morning, I did. I told my assistant they loved it. Oh, they were, they dissected all options was phenomenal because I just for everything I had options. One, two, three, four, and I bounced it to them next day. So options were nikalte kyunki sare theek the. So फिर ये kidnapping आया. फिर linear का long linear हुआ. Long linear में कई लोगों को बोला सर आप ये long linear ना क्योंकि simple story less added simplicity और उसको simplicity non linear मत करो. हाँ सही बोला है non linear नहीं करना चाहिए. तानी suggested that she was co-writing. Let's try to stay story because it's a simple film. Why you are making it complicated? But yes. Again we wrote linear. It was not holding. फिर वही हो रहा था problem. फिर घूम फिर के कुछ 10-12 draft लिखने के बाद वापस इसी पहले draft में. So many drafts. और कोई भी सीन या कोई भी कैरेक्टर के अगर ना होने से फिल्म की कहानी में फर्क नहीं पड़ता तो कहानी वो सीन होना नहीं चाहिए फिल्म में, ये मेरा मानना है. सर ये क्या होता है आप बोल नहीं सकते बिकॉज वन डे यू आर जस्ट वॉकिंग दिस आई जस्ट आई थिंक आई वाज वॉकिंग इन दिस टेरेस ओनली अप एंड डाउन अप एंड डाउन अप एंड डाउन द फर्स्ट वन लाइन केम बिकॉज मैं घूम रहा था आगे लिख रहा था तो ये आप ये बताओ बहुत सारी चीजें होती हैं और मुझे दिस वाज पोस्ट योर कैंसर पीरियड सी आई नॉट से द कैंसर हैज अफेक्टेड दिस टू टेल मी दिस काइंड ऑफ स्टोरी इट इज ये तो अभी काइट्स के बाद हुआ है काइट्स के दौरान मैंने लिखी है फिल्म हाँ काइट्स के दौरान मैंने ये कहानी लिखी और काइट्स के बाद मैंने इसका आई स्टार्टेड राइटिंग स्क्रीन प्ले ऑफ द फिल्म व्हाई डिड यू विजिट द एनजीओ व्हेन यू मेट दीस पीपल एट दैट टाइम आई कीप बीच बीच में ऐसे जाते रहता हूँ और क्या होता है मेरा एक मोर देन दिस एनजीओ आई एम इन्वॉल्व इन द मुस्कान विच इज इन द फिल्म इज अ मुस्कान विच इज एग्जिस्टिंग इन भिलाई एक्चुअली इट इज रन बाय माय फादर्स फ्रेंड and one of it is also one of my school professor wo chalta hai main wahan pe jata hu aur kabhi kabhi madad karta hu unki aur har saal jata hu muskan mein to muskan hai sachmuch ka us tarah ki badi building nahi hai bhilai mein hai chhota sa NGO hai so ye aap jab kisi cheez ke sath hota hai na to kind of like I really started relating with them aur mujhe lagta hai ki unke sath aur ye pehle bhi maine सीरियल बनाया था कोशिश से काशा जहाँ पे आई कुडंट डील विद ऑटिज्म नेसी बिकॉज टेलीविजन की अपनी लिमिटेशन होती है और वो कैरेक्टर मैंने इतना लोग इट वॉज अ वेरी पॉपुलर शो इट डिड वेरी वेल बट आई थिंक आई डिडंट डू जस्टिस विद वरुण रोडोलस कैरेक्टर नीरज जिस कैरेक्टर इन दैट शो और हमेशा से दिमाग में था कि मुझे ऐसा कुछ करना है ये गलती सुधारनी है कभी मौका मिलेगा तो सुधारूंगा तो काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं वो एक साथ एक फिल्म में आके कहानी कहने का ढंग बदल गया बिकॉज बच्चे छोटे हैं आप रात को कहानियाँ सुना तो आप जिस तरह कहानी बनाते हो आप वो सुना नहीं सकते तो आपको उनको कहानियाँ सुना दो रात को तो आप कहानी कहने का ढंग अपने आप बदल जाता है उनको कहानी सुनाते सुनाते और बोलते हैं हाँ यार ये तो एंड देन व्हेन यू राइट देम द स्टोरी इन द नाइट एंड यू कम बैक एंड राइट यू राइट अ डिफरेंट स्टोरी यू कांट राइट आई कांट राइट अ गैंगस्टर आफ्टर दैट सब कहाँ सब कुछ आई थिंक इसका सब मिला जुला इफेक्ट होता है कुछ एक चीज पे उंगली नहीं रख सकता कि यही ऐसे ही हुआ है और ऐसी कहानी आई है बाहर और इस तरह से आई ऑलवेज मेक इट अ पॉइंट वेदर यू शूटिंग नॉट शूटिंग यू हैव टू कीप राइटिंग ये जरूरी नहीं है आपका हर लिखने आपकी हर स्क्रिप्ट बनेगी और आपका हर कहानी छपेगा आपके एक अच्छे स्क्रिप्ट के लिए आपको कई सारी खराब कहानियाँ और खराब स्क्रिप्टें लिखनी पड़ती हैं और कहीं पर उसका असर उस बड़े स्क्रिप्ट में होता है तो मैं तो एक ऑफिस नौकर की तरह मेरा काम है काम हो चाहे ना हो ऑफिस में आओ कागज पेन उठाओ या तो लैपटॉप उठाओ कुछ लिखो और लिखते रहना जरूरी है बिकॉज मुझे पता है आप ये 20 दिन 25 दिन तक लिखोगे शायद कुछ काम नहीं आएगा लेकिन 26वें दिन 30वें दिन शायद कुछ आप ऐसा आ जाए दिमाग से जो कि बहुत कमाल हो ये जो 20 दिन के जो लिखने का प्रोसेस ऑफ डिफरेंट स्टोरीज ऑफ डिफरेंट जॉनर्स एंड डिफरेंट कैरेक्टर्स ये लिखते रहना आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट तब जाके आपके पास एक कहानी आती है ये मेरा प्रोसेस है मैं लिखते रहता हूँ 10 गलियाँ घूमता हूँ लखनऊ की कहानी लिखता हूँ कभी दिल्ली की लिखता हूँ कभी यूके बेस्ड NRI की लिखता हूँ कभी करते करते बाद में आपको कहानी मिल जाती है सो और कहानी अगर आप लिखते रहेंगे ना तो आपको हर चीज़ में बिकॉज आपको लिखना है तो आपको हर चीज़ में कहानी लिखेंगी आप हर चीज़ में कहानी ढूंढोगे
आपको नहीं तो वो कहानी ढूंढना बंद कर देता हूँ। कहानी आपके आसपास बहता है, हर खबर में, हर न्यूज में, हर जगह कहानी बहती है, हर किताब में कहानी बहती है, लेकिन अगर आप उसको लिख नहीं रहे हैं तो वो कहानी आपको खींचेगी नहीं। मुझे मुझे अभी कल लिखना है ना, अच्छा मैं इस बारे में लिखता हूँ। सो आई थिंक दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, कीप राइटिंग, कभी ना कभी जिंदगी में काम आएगा। दैट वॉज अ टूल विच आई थॉट, वो भी था एक बार, उस तक पहले तक कोई नैरेटर्स नहीं थे, देयर वाज नो इंटरव्यूज इन द थिंग, व्हेन आई रोट अ वर्जन एंड देयर वर म्यूजिशियंस हु वर टेकिंग द स्टोरी फॉरवर्ड, देन मैं बोला यार फिल्म में पूरे डायलॉग नहीं है थोड़ों को लोगों को, बिकॉज आपको कहीं भी जाके थिंक इंडियन ऑडियंसेस, आपको थोड़ा स्पून फीड करना पड़ता है। बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हो रही थी फिल्म में, गाने में, और मुझे लगता है गाना में लोग कहानी फॉलो नहीं कर पाएंगे उतना, दे विल जस्ट लिसन टू द सॉन्ग एंड द लिरिक्स। व्हाट अबाउट द वॉइस ओवर, वॉइस ओवर वाज देयर कंसिस्टेंटली द वुमन्स वॉइस ओवर? उतना नहीं था पहले। फिर हमने तो ये कुछ दोनों तीनों मीडिया बाद में ना, वो थिंग विच कैन बी मूव फ्रॉम द फिल्म बट इट विल नॉट डू इफेक्ट, थोड़ा कम होगा लेकिन बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा द थ्री म्यूजिशियंस इन द फिल्म, व्हिच आई थॉट आई यूज इट एज ए मेटाफर, स्टाइल नो जस्ट इज चैप्टर चेंज, आप ऑडियंस को स्पून फिट करने के लिए कि अभी यहां से चैप्टर चेंज हो गया एंड इट्स गोइंग देयर, सो यू यूज म्यूजिशियन एज एंड पीपल नो एज अ थीम कम्स एज अ म्यूजिक कम्स, नाउ द स्टोरी इज गोइंग सम सबकॉन्शियसली यू नो द म्यूजिशियन कम्स, अभी कहानी कहीं और जाएगी। सो अगर आप मुझसे ऐप पूछे तो मुझे ऐप तो बहुत सारी दिखी है फिल्म में, मैं क्यों बताऊं, वो आई थिंक आई विल करेक्ट इट इन माय नेक्स्ट फिल्म, लेकिन दिस इज व्हाट आई बट इट वुड बी नाइस इफ यू कैन योरसेल्फ, मे बी वी हैवंट सीन सर्टेन फ्लॉज व्हिच यू माइट हैव सीन एज योर ओन बेबी, सो दिस इज द वन फ्लॉ आई हैव सीन द व्हिच इज और मुझे, मैं हमेशा से फिल्म दो घंटे की ही बनाता आया हूँ, मुझे खुद एज एन ऑडियंस मुझे दो घंटे से ज्यादा की फिल्म अच्छी नहीं लगती है। बर्फी फर्स्ट टाइम आई फेल्ड इन टाइमिंग, आई एम सो गुड इन टाइमिंग, मैं जब बोलता हूँ दो घंटे पाँच मिनट, मेरी फिल्म दो घंटे छः मिनट नहीं होती है। लेकिन बर्फी जब मैंने लिखी तब मुझे लगा कि जब स्क्रिप्ट लिखने के बाद जब रॉनी ने लेंथ पूछा, मैंने बोला सर इट विल जस्ट टच टू आवर्स, बट आई फेल्ड देयर बिकॉज व्हेन आई स्टार्टेड शूटिंग इट, बिकॉज इट वॉज अ डिफरेंट फिल्म फॉर मी, मुझे तो पहले फिल्म का सुर और किस तरह से शूट करना है मुझे एक हफ्ता उसमें चला गया, क्योंकि अलग किस्म की लेंसिंग, अलग किस्म की लाइटिंग, अलग किस्म का रिदम इन एडिटिंग, तो पहले दिन दिन की शूटिंग तो मुझे कचरे फेंकनी पड़ी, मैंने यूज ही नहीं कर पाया बिकॉज खराब शूटिंग थी। तीन दिन के बाद सुर लगा फिल्म का मुझे, तो इट इज लाइक एंटरिंग ए डार्क टनल विदाउट टॉर्च, सब अंधेरा लगता है, धीरे धीरे रोशनी की जरूरत है फिल्म के बारे में। सो वो चौथे दिन से जब सुर लगा तो सुर जो टेम्पो था ना, रिदम फिल्म का कुछ और था, जो उसको दो घंटे से ढाई घंटे बना दिया, दो घंटे मतलब 25 मिनट। तो ये अगर आई वुड हैव एट वॉज आई रियली ट्राइड हार्ड टू कट इट शॉर्ट ऑन स्क्रिप्ट लेवल, जो एडिटिंग में नहीं होती फिल्म छोटी, थोड़ी होती, ज़्यादा नहीं होती, तो नहीं कर पाया। आई वुड हैव आइडियली इट वुड हैव बीन बिकॉज इट रियली इफेक्ट्स इंटरनेशनली, इट रियली बहुत फर्क पड़ता है, क्योंकि जैसे अभी बुसान में गई फिल्म, इट वॉज स्टैंडिंग ओवेशन और बहुत कुछ, बहुत इज्जत मिली फिल्म को वहाँ पर, लेकिन नाउ डिस्ट्रीब्यूटर्स ओवर देयर आर रिलीजिंग मेन स्ट्रीम इन मेन थिएटर, बड़ी रिलीज हो रही है वहाँ पर फिल्म, और उन्होंने रिक्वेस्ट किया तो 10-10 मिनट छोटा हो सकता है बिकॉज यू आर नॉट यूज टू वॉचिंग फिल्म्स मोर देन 2 आवर्स, सो इंटरनेशनल इंटरफेरेंस। What about the Chaplin element that you incorporated? That also came afterwards, while you, before your shoot, you had decided and you had explained to me. I think the first day I was writing, I told him this. This is how I see it. This is how character Murphy कैसे देखते हो? तो मैंने उसको भी I just took this two name, I took Buster Keaton and Charlie. He is like that. और मैं उसके scenes इस तरह, because क्या होता है कुछ जैसे Murphy को आप देखेंगे film देखें, उसको narrate करना बहुत मुश्किल है. It's very difficult film to narrate somebody. It is so, so then you have to give examples, you know, how it will be, kis tarah se hoga, a lot of physical comedy will be there, like Charlie Chaplin, how you know, now what he's talking about, so. Because your story is full of moments, ki sequences hai, more than any particular plot point or something like that, so narrating that also must have been said. Yeah. It comes across only mostly through visuals. Aur kya hota hai, और जैसे हम लोग जब छोटे थे ना भिलाई में, वहाँ पे फिल्में बहुत कम होती थी और कम दिखाई जाती थी, हमें गिन की फिल्में कह सकता हूँ जो कि हमने देखी हैं, लेकिन वहाँ पे थिएटर था जहाँ पे सैटरडे संडे क्लब था,
जहाँ पे चार्ली चैपलिन, लॉरेंस हार्डी ये सब दिखाते थे, तो आई ग्रू अप वॉचिंग दोज फिल्म मोर देन एनी अदर फिल्म्स लाइक ऑफ अमिताभ बच्चन, बिकॉज यू नो माई पेरेंट्स थॉट बिकॉज दे वर थिएटर एंड दे वर कल्चर, उनको लगता था हिंदी फिल्में कम देखनी चाहिए, बच्चों को ये फिल्म बीच बीच में दिखाऊँ, तो हम तो वो देख के बड़े हुए थे. सो आई रियली वॉन्टेड टू यू नो मेक ए सिनेमा विच आई लव वॉचिंग व्हेन आई वाज ग्रोइंग अप, द काइंड ऑफ सिनेमा वी हैव स्टॉप्ड मेकिंग नाउ. ये बर्फी में तो मैंने रणबीर को बोला यार इसमें वो मौका है, एंड ही आल्सो एग्रीड, ही आल्सो ही वाज सपोर्ट दिस काइंड, ही लव्ड दिस काइंड ऑफ फिल्म चार्ली चैप्लिन बस अभी तक. तो आई थिंक इट वाज, आई थिंक वी बोथ इन द सेम पेज फ्रॉम द डे वन. सो वेयर डू यू ड्रॉ द लाइन बिटवीन व्हाट यू पे होमेज एंड रीमेक एंड यू नो. सी इट वाज वेरी, लोग जैसे इंस्पिरेशन होमेज की बात कर रहे हैं, आई थिंक इट्स जस्ट लैक ऑफ नॉलेज, बिकॉज इस आप अगर राज कपूर को होमाज करोगे 420 का क्या शूट करोगे, क्या दिखाओगे आप, राज कपूर छतरी में नरगिस. आप गब्बर सिंह को दिखाओगे शोले को होमाज करोगे, आप लो एंगल में एक आदमी को दिखाओगे बेल्ट लेके चल रहा है, आप दिखाओगे बसंती को टांगे में, तो आप विजुअली एनी फिल्म इन द वर्ल्ड विल सी दैट डोर गैग एंड नो इट्स अ होमाज टू दैट फिल्म. सो आप यू हैव टू शूट इट एज इट इज टू प्ले होमाज, यू कांट चेंज एंड ट्रीट इट. लोग बोलते कॉपी किए, कॉपी आप कैसे, मदर इंडिया जब दिखाओगे आप दिखाओगे नरगिस को ऐसे लेके जा रहे हो ना, because those are, it's maybe the lack of, because of any lover adventure, but the people are saying now that is copied from there. But when you see the shot, any film lover says that shot, it is that shot of Charlie Chaplin or a Siri Eyes Buster Keaton. So visually you, when you shoot the same scene, it is a homage. Yeah, you don't have to write homage. आप अगर हिंदी फिल्म, नो, I'm not saying that's all, that's all is difference. When I change it, when I change it and tweak it, I change it and उसको मैंने वहाँ से उठाया अपने हिसाब से, shot angle change करके यहाँ से change करके shoot किया, वो हो जाता है, वो remake हो जाता है and और थोड़ी चोरी हो जाती है, वो remake हो जाता है. So might as well when you're inspired, say it is inspired and shoot is the way it is because you know you don't have to hide anything. When it's original, original, आप एकदम दिल खोल के बोलो कि हमने original किया है, and say it publicly. And I'm not sure, और ये और जैसे बहुत ये चला in इस बर्फी के बाद, एक हफ्ता बर्फी रिलीज होने के बाद, I think everybody was praising and suddenly when it got slated in Oscar, everybody started saying it's. But I repeat, you see making of the film, हमने making में तक बताया मानो ये बात, और making तो फिल्म के पहले रिलीज हुई. And we had said in our own words in promotion everywhere that you know this Charlie Chaplin must have. Because it is what it is, और वो इतना साफ दिखता है फिल्म में, and so I think this is the way line the homage inspiration is. Or sometimes the and lot of times what happens is, see we are when you write and you read and when you see, it is stored in your memory. You're borrowing things and you when you're writing, you're borrowing from your memory. कि आप देखते हैं लिखते हैं चीज़ें, आपकी मेमोरी से चीज़ें आती हैं. और मुझे लगता है कई राइटर्स के बारे में और कई फिल्म मेकर्स ऑफ माय जनरेशन, समटाइम्स सम इंस्पिरेशन कम अनकॉन्शियसली, आल्सो दे डोंट नो इट्स कमिंग अनकॉन्शियसली बिकॉज इट इज़ योर बोरिंग इट फ्रॉम मेमोरी एंड समटाइम्स यू डोंट नो. मुझे याद नहीं मुझे किसने कहा था कि बिल्ली रास्ता काटने से अशुभ होता है, किसने तो कहा होगा, बट इट्स देयर इन माय मेमोरी, सो आई एम बोरिंग इट फ्रॉम मेमोरी. But at the same time, you did write a completely original story and screenplay. Yeah. So that, of course, did come through with all those who are also criticizing this factor. They are all stating at the same time, the story screenplay original, some scenes are taken from there and that's it. So now that your dream of being recognized on the international map is also coming true, now that the film has been selected for the as an official entry to the Oscars, what next for you now? You know, internally, we were not so happy with Oscar because जिस तरह से बात लिखी गई प्रेस में लिखी, ऐसे हमें ऑस्कर नॉमिनेशन मिल गया, इट इज जस्ट इंडियाज एंट्री टू ऑस्कर. अभी देयर इज अ लॉन्ग वे टू गो, द वे इट इज बीन, पीपल आर फ्लडिंग विद कांग्रेचुलेशन एसएमएसस एंड दिस, आई डोंट नो, हम लोग के अभी भी गुलामी प्रवृत्ति है, हम लोग ऑस्कर को पता नहीं कि वो हॉलीवुड फिल्म अवार्ड फंक्शन है जहाँ पे चार फॉरन फिल्में चुनी जाती हैं, इट इज कम्प्लीटली डोमिनेटेड बाई देम एंड आई डोंट नो वाई वी सेलिब्रेट बीइंग ट्राइंग वांटिंग टू बिकम ऑस्कर. एक तो हमें ये बॉलीवुड बोलना ही बंद करना चाहिए, इसी से पता चलता है कि हम कितने यू नो गुलामी पर, इसे इंडियन सिनेमा फिल्म इंडस्ट्री, वी वर मोर हैप्पी इट बीइंग सिलेक्टेड इन बुसान, ताइपे, मोरक्को,
इज गोइंग टू गो इन ओसाका आल्सो आई थिंक वहां से इन्विटेशन आया टोरंटो. तो ये जो है जहाँ पे आपका ऑफिशियली सिलेक्शन हो रहा है, जहाँ पे आप पैसे दे के किसी फिल्म फेस्टिवल में हॉल में नहीं दिखा रहे हैं, हमारे फिल्म फेस्टिवल्स जाती हैं और हम यहाँ पे बहुत लिखते हैं कि हमारी फिल्में कांस में गई, बट फाइनली यू आर पेइंग मनी टू पी आर एंड शोइंग इन द थिएटर एंड ट्राइंग टू गेट फ्रंट पेज इन बॉम्बे इज स्टुपिडिटी. आपकी फिल्म इतनी दम होनी चाहिए कि आपको ऑफिशियली फिल्म को बुलाए, ऑफिशियली सिलेक्ट करे. सो ये जब हो रहा है तो उसमें मुझे ज़्यादा खुशी मिल रही है क्योंकि देयर यू आर नॉट कम्पीटिंग विद जस्ट 20 इंडियन सिनेमा, यू आर कम्पीटिंग विद अदर फिल्म्स ऑल ओवर द वर्ल्ड टू बी सिलेक्टेड इन दैट फिल्म लिस्ट. I think these are the bigger news for me than an Oscar entry from India. I see a lot of new writers coming in. और क्या होता है, they दो तरीके होते हैं writers मैं अक्सर मिलता हूँ. एक तो who are trying to write a Ram Gopal Verma kind of film or a Karan Johar kind of film and Yash Raj. When I say what kind of film, it's very Karan Johar-ish film, sir. I don't understand. Where is your own voice? So and some the people who have their own voice, they try to do इतना अलग करने की कोशिश करते हैं. Tangibly so different, which are very good film, but hello, I have to make business of this film. You are making for the people in the theater paying money and watching. इतना भी अलग मत करो, इतना भी dark मत करो. तो you have to change the system, right? You have to have your own voice, but you have to be in the system and change it. You cannot just change it overnight. तो थोड़ा सा संभल के, क्योंकि ऐसे लोगों को लगता है कि कई दो दिन राइटर से मैं एक दो दिन से मिलो, इसलिए मैं इतने aggressive की बात कर रहा हूँ क्योंकि उनके पास इतनी अच्छी स्क्रिप्ट है, but they don't want to change it. They are not going to work. और मुझे लगता है कि हर राइटर में जो फर्स्ट स्क्रिप्ट लिख रहा है उसके पीछे ये होता है कि आई विल राइट वन स्क्रिप्ट एंड आई विल ब्रेक द नेक्स्ट फिल्म. वो होगा जब होगा, और एंड इन्वेस्ट योर टाइम, इट्स नॉट गोइंग टू हैपन. हमारे यहाँ राइटर्स इसीलिए कम हो गए बिकॉज एवरी राइटर वांट्स टू डायरेक्ट, और ये उनकी गलती नहीं है कि राइटर को पैसे इतने कम मिलते हैं, इज्जत इतनी कम मिलती है. मोर देन दैट दे अटैच टू द सब्जेक्ट, सब अटैच टू द सब्जेक्ट, मोर देन दैट अटैच सब्जेक्ट के बाद दे डोंट कांट रिलेट टू देयर सब्जेक्ट. बट इफ यू आर राइटर, आप में इतनी हिम्मत होनी चाहिए, मैंने आज ये लिखा ना, मैं अगला फिल्म इससे अच्छा दे अच्छा दे देता हूं, लेट देम मेक इट, आई विल राइट समथिंग बेटर, लेट इट गो, लेट इट बी मेड फर्स्ट, यू हैव रिटन फर्स्ट, उसका बनना जरूरी होता है. आप बनाए, कोई और बनाए, उसका बनना जरूरी है. सो आई थिंक most of the writer keep the best script. ये जब main director बनूंगा तब मैं बनाऊंगा, और उस चक्कर में उनकी career कहीं आगे नहीं बढ़ती है क्योंकि अच्छी आपका सबसे अच्छा काम तो आपने अपने पास रखा है, और आप जो काम लोगों को दे रहे हैं वो आपका अच्छा काम नहीं है. I don't know sir, again I'm going through the same thing. Again I'm writing sir बोल देते देखते हैं यहाँ. So I'm again it's the same old process. I have started writing my script yesterday. I don't know, because to start with, I've just written the page numbers now. So, abhi usme likhna kya hai pata nahi.